हेलो गाइस, तो मैं हूं कृष्णा और दिवाली आ चुके हैं, तो आप लोगों को मेरी तरफ से हैप्पी दिवाली। और मेरे पास थोड़े से पटाखे बचे हैं, तो मैं आपको सारे पटाखे दिखाऊंगा कौन से बचे हैं, सबके रेट बताऊंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब। तो गाइस, सबसे पहले खरीदी थी मैंने पेंसिल, जो मिली थी मेरे को ₹80 की। और सेकंड चीज़ है हमारी ये फ्लावर पॉट। इसके अंदर टोटल 10 अनार्स है, जो मेरे को मिली थे ₹60 की, ₹60 की पूरा बॉक्स। और उसके बाद हमारे पास है ये चटर पटर ड्रैगन फ्लाई। ये इसका डिब्बा मेरे को पड़ा था ₹50 का। इसके अंदर टोटल 10 निकलती हैं। और उसके बाद ये है एक अनार। ये कलरफुल अनार है गाइस। इसका एक डब्बा आता है, उसमें टोटल 10 पीसेस निकलते हैं। ये आपको पड़ेगा ₹110 का एक डिब्बा। सॉरी गाइस, इसका रेट था 150, 150। और उसके बाद ये फुलझड़ियाँ, जो आपको मिलेंगी टोटल ₹30 की, 30 या 40 की समथिंग। और फिर है ये चक्री। इसका डब्बा है, मतलब इसका डब्बा है। इसके डब्बे में आपको ये भी मिलता है साथ में। तो इसका डब्बा आता है टोटल ₹100 का। एक डिब्बे के अंदर 10 चक्री, 10 चक्रियाँ और एक ये। और अब हमारी लाइन लास्ट एंड फाइनल एंड मेन चीज़, तो मैंने अभी तक नहीं चलाई है, ये 12 स्टार। यहाँ पे भी लिखा है 12 स्टार, 12 शॉट्स। ये हवा में जाके 12 बार फूटते हैं। देखिए गाइस, कुछ ऐसा है ये। तो यही थे वो सारे पटाखे जो मेरे पास बचे हुए हैं। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब तो कर ही देना।